दोस्तों, मौसम का परिवर्तन हो चुका है, गर्मी से सर्दियों का आगमन हो चुका है और सीजनल फ्लू बहुत तेजी से क्लिक करता है। ऐसे में यदि हम प्रातःकाल शहद और अदरक का रस मिला करके सेवन करें या हल्दी का सेवन गुनगुने पानी के साथ करें या 4 से 5 पत्ते तुलसियां प्रातःकाल सेवन करें, हम इन बीमारियों से बच सकते हैं। यदि आपको और अच्छा रिजल्ट चाहिए तो आप इम्यून चाय या ब्राह्मी चाय का सेवन करते रहें तो आपको इन बीमारियों से तो निजात मिलेगी ही, साथ ही साथ आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी। सर्दी, खांसी, जुकाम हो ऐसी अवस्था में यह चाय बहुत लाभ देती है। धन्यवाद।